सर्दियों में क्या खांसी ने परेशान कर रखा है? सिर्फ एक दिन में निजात पाए, ये आजमूदा घरेलू इलाज आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। देखें, आजमाएं और खांसी को अलविदा कहें। टॉप 5 रेमेडीज़ आपके साथ शेयर करते चलें, जो आपकी खांसी को, फ्लू को, जो कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, उससे जल्दी छुटकारा दिलाएंगी। सबसे पहले बात करते हैं शहद और अदरक का काढ़ा। जी हाँ, शहद और अदरक कुदरती तौर पर खांसी और नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत बेहतरीन घरेलू इलाज है। अदरक में एंटी वायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये गले की सोजिश को कम करती हैं और शहद ये खांसी को आराम देता है। कुदरती एंटीबायोटिक का काम करता है। 1 कप पानी को उबालकर इसमें 1 चम्मच ताज़ा अदरक का रस शामिल करें और आप 5 मिनट तक इसे पका लीजिए। इसके बाद इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं और नीम गर्म हालत में इसको पी लीजिए। दिन में 2 से 3 बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खांसी और नज़ले में इंशाल्लाह फ़ौरन आराम मिलेगा। गले की खराश और सोजिश को कम करता है। जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को ये कहवा मजबूत बनाता है। बलगम को खारिज करने में हेल्प करता है। ज़ुकाम और खांसी से जल्द निजात दिलाता है। इसी तरह बात करते हैं हल्दी वाला दूध। सदियों से आयुर्वेदिक और यूनानी तिब में सर्दी, नज़ला, खांसी के इलाज के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद करक्यूमिन एक ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट, एंटीवायरल जुज़ है, जो जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत बनाता है और बीमारी के खिलाफ लड़ने में हेल्प करता है। 1 गिलास गर्म दूध में 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और सोने से पहले पी लीजिए। अगर चाहें तो इसमें शहद या देसी घी भी शामिल कर सकते हैं। जिस्म को अंदर से ये गर्म रखता है, नज़ला ज़ुकाम से बचाता है, सांस की नाली की बंदिश को खोलता है और खांसी और गले की स्वेलिंग को कम करता है। नींद को बेहतर बना देता है और बीमारी से भी जल्दी सेहतयाबी में हेल्प करता है। ये हल्दी वाला दूध। अब बात करते हैं तुलसी और काली मिर्च का कहवा। तुलसी को आयुर्वेदिक में एक मुकद्दस जड़ी बूटी माना जाता है, जो सांस की बीमारियों के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जो सर्दी, नज़ला, खांसी को जल्दी ठीक करने में मदद करती हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए काली मिर्च की, तो इसमें पाइपरिन नामी जूस पाया जाता है, जो बलगम को खारिज करने में हेल्प करता है, नाक की बंदिश को खोल देता है। इस कहवे को बनाने के लिए 1 कप पानी में 5 से 6 तुलसी के पत्ते लें, आधा चम्मच पिसी हुई काली मिर्च का डाल दीजिए और जब पानी आधा रह जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर नीम गर्म पी लीजिए। दिन में 2 बार पीने से फौरी आराम मिलता है। जिस्म को कुदरती तौर पर डिटॉक्सिफाई करता है, नज़ला और ज़ुकाम के वायरस को कम करता है, सांस की नाली को साफ करता है, गले की स्वेलिंग को कम करता है और कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है, बीमारियों से निजात दिलाता है। अब बात करते हैं लौंग और शहद का शरबत। जी हाँ, लौंग में एंटीसेप्टिक और एंटीवायरल खसूसियात पाई जाती हैं, जो खांसी और गले की खराश को कम करने में हेल्प करती हैं। लौंग जिस्म में गर्मी पैदा करता है, जो कि सर्दी और नज़ला के दौरान बेहद फ़ायदेमंद साबित होती है। इस इलाज के लिए 2 से 3 लौंग को भूनकर बारीक पीस लीजिए और इसे 1 चम्मच शहद में मिक्स करके खा लीजिए। अगर चाहें तो नीम गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल करना फ़ायदेमंद होता है। ये खुश्क और बलगमी खांसी में फौरी आराम देता है, गले के दर्द को कम करता है, सोजिश को दूर करता है, जिस्म में गर्मी पैदा करता है, जो कि सर्दी में भी मुफीद होता है, सांस की नाली को खोलता है और नाक की बंदिश को भी दूर करता है। अब वो 5वीं रेमेडी की बात करें तो उसमें आता है दालचीनी और शहद का मिक्सचर। जी हाँ, दालचीनी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जो कि खांसी और नज़ला के खिलाफ लड़ने में हेल्प करती हैं। ये गले की जलन को कम करती है, जिस्म को अंदर से गर्म रखती है। 1/4 चम्मच दालचीनी फूफ 1 चम्मच शहद में मिक्स कर लीजिए। दिन में 2 बार इस्तेमाल करें। यह ख़ासतौर पर खुश्क खांसी के लिए बेहतरीन चीज़ है। नज़ला और ज़ुकाम की शिद्दत को कम करता है, जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को भी बेहतर बनाता है, गले की जलन को, खराश को कम करता है, जिस्म को अंदर से गर्म रखता है, ख़ास तौर पर सर्दियों में फ़ायदेमंद है कि तमाम कुदरती इलाज आसानी से घर में किए जा सकते हैं और वो भी दवाइयों के बगैर नज़ला, खांसी और ज़ुकाम से जल्दी आराम दिलाने में हेल्प करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ शेयर कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।